العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير من يريد الله به خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله جعل الأيام بين عباده دولا وصير تصاريف الأقدار في أحوالهم مثلا، والصلاة والسلام على صاحب القرآن والفرقان أنار الله به الكون وبه الجهل انجلى، وعلى آله وأصحابه الأولى كانوا خير جيل وأكرم صحب مشى على الثرى وإلى ذروة المجد والسؤدد ارتقى. أما بعد، عزيز طلباء الكرام، مختارات من ادب العرب کا یہ 51واں سبق ہے جو الفردوس الاسلامی فی قارتی آسیہ کی ایک عبارت پر مشتمل ہے. شیخ علی طنطاوی رحمہ اللہ لکھتے ہیں: لقد مرت بالہند اربعۃ عہود اسلامیہ، ہندوستان پر 4 اسلامی ادوار گزرے ہیں. عہد الفتح العربی، عربوں کی فتوحات کا دور، ثم عہد الفتح الافغانی، پھر افغانیوں کی فتوحات کا دور، ثم عہد الممالک، پھر ممالک کا دور، ثم عہد المغل، پھر مغلوں کا دور. مر بالشیء، گزرنا، اربعائی مرت کا فائل ہے. عہدن کی جمع عہود، دور، زمانہ، عرصہ، وقت. تو ہندوستان پر 4 اسلامی ادوار گزرے ہیں، اجمالاً یہاں ذکر کر رہے ہیں، پھر اس کی تفصیل آگے ذکر کریں گے. فتح العربی، عربوں کی فتوحات جو محمد بن قاسم رحمہ اللہ کے ذریعے سندھ کے علاقے سے شروع ہوئی، پھر فتح افغانی جو محمود غزنوی رحمہ اللہ کے ذریعے ہوئی، پھر عہد الممالک جو شہاب الدین غوری اور قطب الدین ایبک کے ذریعے ہوئی، اور پھر مغلوں کی حکومت کا زمانہ ہے جس کا آغاز بابر سے ہوا. تو اس اجمال کی خود آگے چل کے تفصیل ذکر کریں گے. تو سب سے پہلے فتح عربی کا تذکرہ کر رہے ہیں. کانا اول من حمل الى الهند لواء الاسلام محمد ابن القاسم الثقفی، وہ شخص جو سب سے پہلے اسلام کا پرچم اٹھا کر ہندوستان کی طرف آیا وہ محمد بن قاسم ثقفی ہیں. خود ان کی وضاحت کر رہے ہیں: القائد الشاب الذي هجر منازل قومه في الطائف، وہ نوجوان لیڈر اور قائد جس نے طائف میں اپنی قوم کے گھر بار کو چھوڑا. ومشى الى العراق في ركاب ابن عمه الحجاج، اور اپنے چچا زاد بھائی حجاج کی معیت میں عراق چلا آیا. حملہ، اٹھانا، لیوا کی جمع الویہ، جھنڈا. تو کان اول من حمل الى الهند لواء الاسلام، سب سے پہلے پرچم اسلام اٹھا کر ہندوستان کی طرف آنے والا محمد بن قاسم ثقفی ہے. تو کانا کی خبر محمد بن القاسم. ثقفی یہ قبیلہ بنو ثقیف کی طرف منسوب ہے جو طائف کا ایک قبیلہ تھا. قائد کی جمع قواد، قاد یقود قیادت سے ہے، لیڈر، کمانڈر. مشا الى العراق، رکاب کی جمع رکب اور رکائب. رکاب زین کے اندر لوہے کا جو حلقہ ہوتا ہے جس میں پاؤں رکھے جاتے ہیں، اس کو رکاب کہا جاتا ہے، لیکن پھر مطلقاً سواری اور قافلے کو بھی کہا جاتا ہے. یمشی فی رکابی ہی، وہ اس کی معیت میں چلتا ہے، وہ اس کے ساتھ ساتھ چلتا ہے. تو محمد بن قاسم رحمہ اللہ نے ہندوستان کے اندر، ہندوستان سے مراد غیر منقسم ہندوستان ہے، یہ سندھ کے راستے تشریف لائے تھے. ملتان فتح کر کے وہاں اسلامی حکومت کی داغ بیل ڈالی تھی. محمد بن قاسم کا مختصر تذکرہ ہے نیچے.
फरमा रहे हैं कि मोहम्मद बिन कासिम बिन मोहम्मद बिन हकम बिन अबी अकील सकफ़ी हैं। ये हज्जाज का चचाजाद भाई और उनका दामाद था, ख़तन दामाद। हज्जाज ने उन्हें सिंध की सरहद पे भेजा था तो फतह करते हुए मुल्तान तक पहुंच गए और इन सारे इलाकों को उन्होंने फतह किया। जब हज्जाज का भी इंतकाल हो गया और वलीद बिन अब्दुल मलिक का भी इंतकाल हो गया और सुलेमान बादशाह बना और यजीद बिन अब्दुल मलिक सिंध का वाली बना, तो उसने मोहम्मद बिन कासिम को पाप बजोला यानी कैद करके बुलवा लिया। तो मोहम्मद बिन कासिम रहिमहुल्लाह जब सिंध से वापस जा रहे थे तो हिंदुस्तान के लोग, मुल्तान और सिंध के लोग रो रहे थे उनके फिराक पर। जिससे मालूम हुआ कि मोहम्मद बिन कासिम ने इस मफ्तूहा इलाके के साथ इतना बेहतरीन हुस्न सलूक किया कि वो लोग आपके गिरविदा थे। तो इससे पता चला कि इन लोगों के अखलाक से इस्लाम हिंदुस्तान में दाखिल हुआ। तलवार के ज़ोर पे न कभी इस्लाम लाया जा सकता है और न ये मुमकिन है। ये एक बहुतान है कि इस्लाम के ज़ोर, इस्लाम तलवार के ज़ोर पर फैला, मुमकिन ही नहीं। तलवार के ज़ोर पर निफाक तो फैल सकता है लेकिन इस्लाम हरगिज़ नहीं, इसलिए कि इस्लाम का ताल्लुक दिल से है। फिर मोहम्मद बिन कासिम रहिमहुल्लाह को कत्ल कर दिया गया और वो अभी 17 साल के ही थे। और आपको जो कत्ल किया गया है ये 96 हिजरी के लगभग कत्ल किया गया। अब क्यों कत्ल किया गया, क्या दुश्मनियाँ थी, वो तारीख़ में आप देख सकते हैं। तो बहरहाल ये वो अजीम कायद और लीडर थे जो इराक़ आए और फिर वहाँ से इनको सिंध भेजा गया। अब हज्जाज के बारे में कुछ तज़किरा कर रहे हैं। अल्लज़ी ज़लम कसीरन व कसा कसीरन, वह हज्जाज जिसने बहुत ज़ुल्म किया और बहुत संग दिली का मुजाहरा किया। कसा यकसु, कसा वतन, संग दिल होना, सख्त होना, तो संग दिली का मुजाहरा किया। आगे फरमा रहे हैं, वकानत लहू हनातुन गैर हयिनात, और उसके गैर मामूली बुरी हरकतें भी हैं, और उसकी गैर मामूली बुरी हरकतें हैं। ये हज्जाज के बारे में कह रहे हैं। हनातुन की जमा हनात है, नीचे लिख रखा है खसलात शर्रिन व जल्लात, बुरी हरकतें, बुरी खसलतें। और हयीन मामूली के लिए इस्तेमाल होता है और गैर हयीन गैर मामूली यानी बहुत ज़्यादा। हनातुन गैर हयीनात, कुछ गैर मामूली बड़ी बड़ी बुराइयां भी हैं, नक्स भी हैं। तो हनातुन की जमा हनात, नक्स, ऐब, फितना, हंगामा, ये सब के लिए लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। गैर हयीनात गैर मामूली, तहसबूनहु हयीनन वहु इंदल्लाह अज़ीम, तुम उसको मामूली समझते हो जबकि वो अल्लाह के यहाँ बहुत अजीम है। तो हयीन यहाँ न यहून उसे है मामूली होना। तो हयीन मामूली, गैर हयीन गैर मामूली, संगीन बड़ी बड़ी। जैसे उसने बहुत से सहाबा और ताबईन पर जुल्म किया, बहुत से लोगों को कत्ल किया, तो उसकी गैर मामूली बुरी हरकतें भी हैं लेकिन उसके बहुत सारे अजीम कारनामे भी हैं। इसलिए जहाँ बुरी खसलतों का तज़किरा किया जाए तो वहाँ अच्छे कारनामों का भी तज़किरा किया जाए, मुस्बत और मनफी हर दो पहलू को बयान किया जाए। किसी की बुरी हरकतों की वजह से सिरे से उसकी शख्सियत को ही निगलेक्ट न कर दिया जाए। तो आगे हज़रत उसकी कुछ अच्छी खसलतों और अजीम कारनामों को भी ज़िक्र कर रहे हैं। फरमाने वाला किन्नहु हुवल्लज़ी अबका लना लिराकैनी وَفَتَحَ لَنَا الْمَشْرِقَ كُلَّهُ وَالسِّنْدَ، लेकिन ये वही है जिसने इराकैन को हमारे लिए बाकी रखा और पूरे के पूरे मशरक़ और सिंध को फतह किया। अब का बाकी रखना, इराकैन से मुराद कूफा और बसरा है। तो पहले कूफा और बसरा अलग अलग थे, फिर हज़रत मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु के ज़माने में दोनों को एक ही वाली के तहत दे दिया गया। तो यहाँ पर जो खवारिज और रवाफिज थे ये लोग वक्फे वक्फे से फितने उठाया करते थे
हंगामे किया करते थे, तो हज्जाज बिन यूसुफ के जबरो सत्वत से ये हंगामे दबे रहे और ये बसरा और कूफा बाकी रहे। इसी तरीके से मशरिक़ का पूरा इलाका जिसको मावराउन नहर कहा जाता है, तुर्किस्तान वगैरह, तो ये भी फतह किया। सिंध का इलाका, सिंध आज पाकिस्तान में है, कराची सूबा सिंध में है, तो जो पाकिस्तान के जो सूबे हैं उनमें से एक सूबा सिंध है, बहरे अरब से लगा हुआ है, उधर पाकिस्तान से और हिंदुस्तान से मिला हुआ है। فبعث المهلب العظيم حتى أطفأ نار الحرب الأهلية أطفأ نار الحرب الأهلية التي ضرمها الخوارج। حجاج ने ही उस अजीम कमांडर मुहल्लब को भेजा जिसने खाना जंगी की आग को बुझा दिया जिसे खवारिज ने भड़का रखा था। तो खुरासान के इलाकों में खवारिज ने बहुत ज़्यादा खाना जंगी का माहौल बरपा कर रखा था, अंदर ही खलफशार और फितना और हंगामों को उठा रखा था। तो हज्जाज ने मुहल्लब को भेजा, मुहल्लब बहुत अजीम कमांडर थे, तारीख की किताबों में पूरी तफसील आप इनके बारे में पढ़ सकते हैं। तो मुहल्लब को भेजा तो इन्होंने आकर अपनी हिकमत और बसीरत से, तदब्बर और सियासत से खवारिज की आग को बुझा दिया। तकरीबन 19 साल में पूरे इलाके को पुरामन किया। अल अज़ीम ये मुहल्लब की सिफत है, अज़ीम कमांडर, अज़ीम जर्नेल। अतफा इतफ़ान भुजा देना, इंतफा बुझ जाना। अल हर्बुल अहलिया खाना जंगी, जो किसी मुल्क के अंदर ही जो जंग होती है बाशिंद अंदरूनी और मुल्क के बाशिंदों के माबेन, उसको हर्बुल अहलिया खाना जंगी से ताबीर किया जाता है। दर्रम युदर्रम तदरीम भड़काना, आग को हवा देना, और दरीम यदरम दरमन भड़कना। तो खवारिज और रवाफिज ये अहले सुन्नत के मुकाबिल दो गुमराह फिरके हैं। रवाफिज जो हज़रत अली रज़ी अल्लाहु अन्हु को बहुत ज़्यादा मकाम देते हैं और बकिया सहाबा किराम और बिलखसूस खुलफाए राशिदीन को बुरा भला कहते हैं, तो ये रवाफिज हैं शीए, इमामिया शीए बतौर ख़ास। और ख़वारिज के मुकाबिल जो हज़रत अली रज़ी अल्लाहु अन्हु को भी नऊज़ु बिल्लाह काफिर मानते हैं, तो हज़रत अली रज़ी अल्लाहु अन्हु ने भी इनके ख़िलाफ़ बहुत सारी जंगें की हैं और बाद में भी इनका फितना बढ़ता रहा। हज्जाज के ज़माने में मुहल्लब ने इस फितने को फ़रोग करने की कोशिश की, लेकिन आज भी ये दुनिया में बाकी हैं, रवाफिज भी बाकी हैं और ख़वारिज भी बाकी हैं। वारसल कुतैबत अलअज़ीमा हत्ता फतह समरकंद व बुखारा व तुर्किस्तान। और अजीम कमांडर, अजीम जर्नेल कुतैबा को भेजा जिन्होंने समरकंद, बुखारा और तुर्किस्तान को फतह किया। ये भी एक अजीम कमांडर हैं कुतैबा रहिमहुल्लाह। तो इनको भी मशरिक़ की तरफ भेजा गया, समरकंद, बुखारा और तुर्किस्तान, ये मावराउन नहर के जितने इलाके हैं इनको फतह किया। तो काशगर तक इनकी फतह पहुँच गई। तुर्किस्तान यही मावराउन नहर का एक इलाका है, उसके कुछ हिस्से चाइना के कब्ज़े में हैं, जहाँ ये और मुसलमान रहते हैं बहुत बड़ी तादाद में, उसी के करीब काशगर का इलाका है। तो वहाँ तक कुतैबा रहिमहुल्लाह ने इस्लामी फतुहात का सिलसिला दराज किया था। इस ज़माने तक इस्लाम का मरकज़ था, इसी को इकबाल रहिमहुल्लाह ने कहा है, एक हो मुस्लिम हरम की पासबानी के लिए नील के साहिल से लेकर ताबखा के काशगर। तो नील अफ्रीका में मिस्र और इधर ये एशिया में काशगर चाइना के करीब, तो ये पूरा इलाका कुतैबा बिन मुस्लिम बाहिली रहिमहुल्लाह ने फतह किया। और इसको हज्जाज बिन यूसुफ ने ही भेजा था, गोया के हज्जाज ही के अजीम कारनामों में से ये कारनामा भी है।
आगे लिखते हैं वाऊ फदबन अम्मी मुहम्मदन अलअज़ीमा हत्ता फतह सिंदा, और अज़ीम कमांडर मोहम्मद जो उनके भतीजे थे, और अपने भतीजे अज़ीम कमांडर अज़ीम जर्नल मोहम्मद को भेजा जिसने सिंध को फतह किया। औफदा ईफाद भेजना, वफदा यफिदु वफद की शक्ल में आना, तो औफदा वफद की शक्ल में फ़ौज की शक्ल में भेजना। तो सिंध फतह किया मोहम्मद बिन कासिम सकफ़ी रहिमहुल्लाह ने। तो गोया के इनका एहसान हम पर भी है। और ये बात याद रखें कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम को ताइफ वालों ने सख्त तकलीफ़ पहुंचाई थी, आप पर पत्थरों की बारिश की थी, लेकिन आप अलैहिस्सलाम ने उन पर बददुआ नहीं की, बल्कि यूँ फरमाया कि हो सकता है अल्लाह इनकी नस्लों में ऐसे लोग पैदा करे जो दीन पर अपनी जान निछावर करें। तो आप अलैहिस्सलाम की रहमतुल्लिल आलमीन की बरकत से, और फिर इन लोगों की बरकत से हम अहले हिंद को इस्लाम की दौलत मिली है। अल्लाह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम को भी जज़ाए खैर अता फ़रमाए, और मोहम्मद बिन कासिम और जितने लोग हम तक इस्लाम पहुंचाने का बाइस बने हैं उन सब को अपनी रहमतों में और जन्नतों में बुलंदबाला मकामात नसीब फ़रमाए। आगे हज़रत लिखते हैं वलौला अल ईमानुल्लज़ी यस्नाउल अजाइब, अगर वो ईमान ना होता जो अजीब और गरीब करिश्मे अंजाम देता है। सना अलाजाइब, अजीब कारनामे अंजाम देना। तो ईमान एक ऐसी ताकत है जिसने अजीम कारनामे अजीब कारनामे अंजाम दिए। सना यसना सुनान सनान बनाना, तो सना अलाजाइब अजीब कारनामे पेश करना, अजीब कारनामे अंजाम देना। तो लौला का जवाब आगे आ रहा है वलौलल हिममुल किबारुल्लती तुज़िहुल जिबाला, और अगर वो अजीम बड़ी बड़ी हिम्मतें और हौसले ना होते जिन्होंने पहाड़ों को भी हटा दिया है। अज़ाहा युज़िहु इज़ाहतन, हटा देना दूर कर देना। तो ऐसी अजीम हिम्मतें, बड़ी बड़ी हिम्मतें, बड़े बड़े हौसले जिन्होंने जो पहाड़ों को भी हटा देते हैं, अगर वो ना होते। वलौल बुतूलतुल्लती वदअहा मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ी क़ुलूबिल अरब, और अगर वो बहादुरी, वो जुरअत, वो हिम्मत, वो शजाअत जिसे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने अरबों के दिलों में बिठा दिया था, वो ना होती। वदा रखना, बिठा देना। तो अब लम्मा का जवाब आता है, लौला का जवाब आता है लमस्तता हाज़ा जैशु अन यक़्ता खुमुस मुहीतुल कुरतिल अर्दियती, तो ये लश्कर रूए ज़मीन के दायरे के पाँच फ़ीसद हिस्से को क़ता न कर पाता। तो ये लश्कर रूए ज़मीन के दायरे के पाँच फ़ीसद हिस्से को क़ता न कर पाता। वहुवा माशिन अलल अक़दाम औ मुअतलिन ज़ुहूर अल इबली वद्दवाब, इस हालत में कि वो पैदल चल रहे हैं या ऊँटों और जानवरों की पुश्त पर सवार हैं। तो ये लौला का जवाब है कि वो अजीम ईमान, वो अजीम हिम्मतें, वो बहादुर शुजाअत, उसी का ये कारनामा था कि ये लोग यहाँ तक पहुँचे। अगर वो चीज़ें ना होती तो ऐसा ना होता। जैश की जमा जुयूश, लश्कर। कता यक़्तो क़तअन, तय करना, मसाफत क़ता करना। खुमस पहले भी गुज़रा है, मुहीत कहा जाता है दायरे को, इसी तरह बड़ा समंदर जो खुश्की को घेरे हुए हो। मुहीतात उसकी जमा है, अलमुहीतुल हादी बहरुल काइल, अलमुहीतुल हिंदी बहरे हिंद। कुरतुन की जमा कुरात, अलकुरतुल अर्दी या ज़मीन को कहा जाता है। ज़मीन चूँकि गोल है इसलिए गोलाई की बिना पर उसको कुरा अर्ज़िया कहा जाता है, ज़मीन का गोल दायरा। माशिन इसमें फ़ाइल कसी गाया गिर गई, अलल अक़दाम पाँव पर चलते हुए, ये पूरा जुमला हाल है अलजैश से। इतला या अतली इतला अन, किसी चीज़ पर चढ़ना, बुलंद होना। तो मुतलिन ज़ुहूर अल इबिल वद्दवाब,
ऊँटों और जानवरों की पुश्त पर सवार होकर, पुश्त पर चढ़कर। मा अरफ़ क़ितारन वला सय्यारतन, ना वो ट्रेन को जानते थे और न किसी गाड़ी को। वला रहा आला मतनिल जवी तय्यारतन, और ना उन्होंने फिज़ा की दोष पर किसी हवाई जहाज़ को देखा था। यानी उस वक्त इन्होंने इतना लंबा चौड़ा कुराए अर्ज़िया और ये लंबी चौड़ी मसाफत तय की, न ट्रेन ईजाद हुई थी और न गाड़ी ईजाद हुई थी, और हवाई जहाज़ तो बहुत दूर की बात है। क़ितार की जमा क़ितारा ट्रेन, सैयारा सैयारा गाड़ी को कहा जाता है, मोटर किसी भी किस्म की गाड़ी। मतन पहले भी गुज़रा है, पुश्त। जव की जमा अजवा फिज़ा, अलम्बा उल जविया माहौलियाती ख़बरें, माहौल के ताल्लुक से ख़बरें, और अलखतूत अलजविया एयरलाइंस को कहा जाता है, एयरलाइंस। तैयारा की जमा तैयारात हवाई जहाज़। आगे लिख रहे हैं, वलम्मा वदअ इब्नुल कासिमी अलहजर अलअव्वल फी हाज़ा सर्ह अलहाइल, जब मोहम्मद बिन कासिम ने इस अज़ीम इमारत, इस अज़ीम शानदार महल का पहला पत्थर रखा, संगे बुनियाद रखा। इस अज़ीम इमारत से मुराद, इस अज़ीम महल से मुराद यही हिंदुस्तान है। वदअ अलहजर अलअव्वल, पहला पत्थर रखना, संगे बुनियाद रखना। सरह उनकी जमा सुरूह, बड़े महल को कहा जाता है। हाइल हाल यहूलु, हाउल से इसमें फ़ाइल है, अजीम खौफनाक बड़ा, आददुन हाइल बहुत बड़ी तादाद, इसी से महूल इसमें मफूल का सीगा है। मंजरुन महूल खौफनाक मंजर, डरावना मंजर। तो जब ये अजीम, इस अजीम महल के पहले पत्थर को उन्होंने रखा, وادخل الشعاعات الاولى من هذه الشمس التي اشرقت في مكه الى هذه القاره, और मक्का में चमकने वाले सूरज की पहली किरण को इस बर आज़म में दाखिल किया। मक्का में चमकने वाले सूरज की पहली किरण को इस बर आज़म में दाखिल किया। शुआ पहले भी गुज़रा, शुआत किरण, शुआ अशरक युशरिक इशराक चमकना, अदखला इला हादिहिल कार्रा इस बर आज़म में दाखिल किया। व फतह सिंध, और सिंध को फतह किया। अब लम्मा का जवाब आ रहा है, वलम तबलुग सिन्नुहु सिन्ना तलामीदिल बकालूरिया, उस वक्त तक उनकी उम्र बैचलर पढ़ने वाले, बैचलर की डिग्री हासिल करने वाले तलबा की उम्र को नहीं पहुंची थी। यानी बहुत छोटी उम्र में मोहम्मद बिन कासिम ने सिंध को फतह कर लिया। सिन उम्र को कहा जाता है, दांत को भी सिन कहा जाता है, इसकी जमा अस्नान। तो लम तबलुग सिन्नुहु सिन्नाहा, उसकी उम्र तक नहीं पहुंची थी। तिलमीद की जमा तलामीद, दूसरी जमा तलामीदा। बकालूरिया बैचलर की डिग्री को कहा जाता है, आला तालीम का जो इब्तदाई दर्जा होता है, जिसको इंटरमीडिएट भी कहते हैं और बीए भी कहते हैं। तो कॉलेज की जो डिग्री होती है, बीए बीकॉम वगैरह, इसको इंटरमीडिएट से भी ताबीर किया जाता है, उसको अरबी में बकालूरिया कहा जाता है। और ये बकालूरिया बैचलर से बना है, बैचलर आला तालीम का इब्तदाई दर्जा होता है। तो ये उम्र तकरीबन 17 से 21 साल के बीच में होती है, तो इतनी उम्र हुई थी उनकी 16-17 साल की, जब उन्होंने सिंध को फतह किया है। बकालोरिया के बाद जो डिग्री होती है उसको मैजिस्टर कहा जाता है, जिसको उर्दू में एमए या मास्टर ऑफ आर्ट कहा जाता है। और उससे ऊपर जो आला डिग्री होती है, उस डिग्री को दुक्तोरा डॉक्टरेट की डिग्री से ताबीर किया जाता है। तो पहली डिग्री जो है बकालूरिया बैचलर, जिसको फाजिल से ताबीर कर सकते हैं, और दूसरी डिग्री मैजिस्टर, जिसको मास्टर और माहिर से ताबीर कर सकते हैं,
और आखिरी जो डिग्री होती है उसको दुक्तोरा PhD डॉक्टर ऑफ फिलासफी, जिसको उर्दू में आप अल्लामा फ़लसफ़ा भी कह सकते हैं। तो कॉलेज यूनिवर्सिटियों की तालीम का जो सबसे आला दर्जा होता है वो डॉक्टरेट की डिग्री होती है। तो मोहम्मद बिन कासिम अभी आला तालीम के इब्तदाई दर्जे के तालिब इल्म को नहीं पहुँचे थे कि उन्होंने सिंध को फतह किया। वसल्लल्लाहु वसल्लम अला नबीना मोहम्मद व अला आलिही व सहबिही अजमाईन। अस्सलामु अलैकुम। لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.